एक नदी में एक मगरमच्छ और एक कछुआ रहते थे। मगरमच्छ सोचता था, मैं सबसे ताकतवर हूं, ये कछुआ तो कुछ भी नहीं। एक दिन मगरमच्छ ने कहा, चलो दोस्त बनते हैं। कछुए ने कहा, दोस्ती तो बराबरी वालों के बीच होती है। मगरमच्छ गुस्से में आकर कछुए को नदी से बाहर फेंक देता है। थोड़ी देर बाद मगरमच्छ कीचड़ में फंस जाता है। मौत उसके सामने खड़ी होती है। कछुआ लौटकर आता है और उसे बचा लेता है। मगरमच्छ माफी मांगता है और वे सच्चे दोस्त बन जाते हैं। सीख, अहंकार कभी भी अच्छा नहीं होता। जिसे आप कमजोर समझते हैं वही एक दिन आपकी जान बचा सकता है।